अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली जर्मन हेल्थ केयर क्लिनिक की जानिब से एक नई वीडियो के साथ। तो आज जो है हम बात कर रहे हैं मौसमी एलर्जी, नज़ला, ज़ुकाम, छींके, खांसी, बलगम वगैरह का। जो है आजकल मौसम में सीज़न शुरू हो गया और काफ़ी लोग इसकी वजह से परेशान रहते हैं। थोड़ा सा वो अंदर बाहर होते हैं तो उनको एलर्जी शुरू हो जाती है और वो इसके लिए वक्ती तौर पे एंटीबायोटिक या एंटी एलर्जिक एलोपैथिक मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं, जिससे वक्ती सुकून मिल जाता है, लेकिन कुछ देर बाद फिर वही मसला शुरू हो जाता है। तो मैं आपको इंशाल्लाह एक ऐसी मेडिसिन बताऊंगा, सिर्फ उसके अलावा आपको कोई और मेडिसिन रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और अगर आप ये मेडिसिन रेगुलर इस्तेमाल करते हैं तो आपकी एलर्जी जो है मुकम्मल ठीक हो जाएगी और ना ही आपको कोई एंटी एलर्जिक मेडिसिन खानी पड़ेगी। अगर आप चाहते हैं कि कभी जब आपको मसला बन जाए तब आप ये एक दिन मेडिसिन इस्तेमाल कर लेंगे, वक्ती तौर पे ये ठीक हो जाएगा। तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी एलर्जी जो मसला पुराना है, स्टार्ट से है, तो ये मुकम्मल ठीक हो जाए, ये भी मुमकिन है। लेकिन इसके लिए आपको मेडिसिन जो है वो रेगुलर बेस पे खानी पड़ेगी। तो ये अक्सर जो है डस्ट वगैरह हो गई, इस तरह की चीज़ें जो है ये इसका सबब बनती हैं। और कुछ लोगों को जो है वैसे ही एलर्जी होती है और ठंडा पानी या इस मौसम में जब चेंजिंग होती है तो उसकी वजह से ये मसला जो है इनको बनना शुरू हो जाता है। और ये वैसे भी मौसम इस तरह का है आजकल, जो है खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, वैसे भी कोरोना भी आया हुआ और सिम्टम्स ही दोनों की मिलती जुलती हैं। तो इसलिए जो है आप मास्क का इस्तेमाल करें और जो है ठंडी चीज़ों का परहेज़ करें। उसके बाद जो है चावलों से परहेज़ करें, कोल्ड ड्रिंक से परहेज़ करें। इस तरह की जितनी चीज़ें हैं उनसे परहेज़ रखें। बाहर बाइक पे आना जाना है, कहीं जाना है तो मास्क जो है ज़रूर इस्तेमाल करें। घर में अगर काम वगैरह करते हैं तब भी मास्क का इस्तेमाल करें। तो इंशाल्लाह जो है ये आपका मसला ठीक हो जाएगा। मेडिसिन है होम्योपैथिक मेडिसिन, मैं आपको बताऊंगा, एलोपैथी नहीं, क्योंकि उससे वक्ती आपको फ़ायदा होगा, बाद में फिर वही मसला हो जाएगा। तो होम्योपैथिक मेडिसिन है BM कंपनी के नंबर है 188 ये वाले। ये आपने 10 ड्रॉप जो है जिस दिन आपको एलर्जी होती है, जिस दिन ये मसला होता है, उस दिन ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको पुराना मसला, आप चाहते हैं कि आपकी एलर्जी मुकम्मल तौर पे ठीक हो जाए, तो फिर आपने 10 ड्रॉप सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम ये रेगुलर इस्तेमाल करनी है। तो इंशाल्लाह कुछ ही अरसे में ये आपका मसला जो है मुकम्मल ठीक हो जाएगा और आपको बार बार जो है मेडिसिन इस्तेमाल नहीं करनी पड़ेगी। कुछ ही दिनों में ये आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। तो चाय का इस्तेमाल करें, ठंडी चीज़ों से परहेज़ करना है आपने। तो अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, वीडियो को शेयर भी कीजिएगा, लाइक भी कीजिएगा। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।